तो गाइस आजकल जैसे दिन चल रहे हैं मोटिवेशन की तो हम सबको ज़रूरत पड़ती है। बात तो सही है। इस वजह से मैं ढूंढ के लाया हूँ इस मोटिवेशनल स्पीकर को। मंजिल को भुला कर जिया तो क्या जिया। ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। मंजिल को भुला कर जिया तो जिया, मगर नीचे देख बेटा तूने सुसु कर दिया। ये क्या बात करता है यार। लिख दे खून से अपनी कामयाबी की कहानी और बोल उस किस्मत से कि दम है तो मिटा कर दिखा। अरे बेटा मैं तो अपनी किस्मत से कुछ ना कुछ बोल ही दूंगा, मगर जाके पहले तू अपनी मम्मी को बोल की तरह डायपर चेंज करें। बहुत बदबू आ रही है यार। मार साले का खोपड़ी तोड़।